Yeah, I really like the packaging. Okay, without subscribing my channel, subscribe. BoAt you MRP दिया हुआ है यहाँ पर. यार इतना इमोशनली कर दिया. Hey everybody, welcome back to my channel Live Life Gorgeous. So welcome back to my channel. Hello, my name is Snigdha and today I am back with the new vlog, some product review vlog, and those who are watching me for the first time. My name is Snigdha and I'm doing mixed vlogs actually related to some कोई प्रोडक्ट मैं यूज़ कर रही हूँ तो मैं उसके रिलेटेड भी बताती हूँ और मैं नॉर्मल व्लॉगिंग भी करती हूँ अपनी डेली लाइफ से रिलेटेड. अगर मैं कुछ क्रिएटिव कर रही हूँ तो मैं वो भी शो कर देती हूँ. सो yeah, it's a mixed vlog channel. So welcome to our channel and don't forget to subscribe because I know you're going to like it. So please don't forget to subscribe my channel. Okay, and those who are watching me, like who are connected to me for so long, thank you for staying connected. I love you all. So okay, so moving ahead, I'm not taking so much of time of yours. So I've ordered something from Nykaa. Yeah, as जिन्हें पता है मेरे बारे में, this is my favorite website to order क्योंकि you know this is very reliable. मेरे को आज तक कोई डिस्ट्रक्टिव प्रोडक्ट नहीं मिला है, ऑलवेज सील्ड एंड पैक्ड. तो आई लव नाइका एक्चुअली. एंड कोई प्रमोशन नहीं है, ये कुछ भी नहीं है बिकॉज इतने मेरे सब्सक्राइबर भी नहीं है कि मेरे को प्रमोशन के लिए क्योंकि बट आई रियली लव इट. आई एम नॉट लाइकिंग इट, आई लव इट नाइका एंड मैं इसकी बहुत टाइम से कस्टमर हूँ. सो या लाइक दैट. Okay, so I've ordered this BoAt. This is headset, earphones, not headset, earphones हैं ये. तो मैंने ये ऑर्डर किए थे BoAt के. So I just received it. So मैंने सोचा व्लॉग बना लेती हूँ कि क्योंकि मैंने ये ओपन भी नहीं किया, लाइक ओपन एज इन मैंने इसका कुछ सील वील रिमूव नहीं किया. बस मैंने ये एक फ्री पाउच बीच में था, वो मैंने एक बार निकाल के देखा. सो या अदरवाइज ये इसके बीच में ही था. तो आई विल शो इट टू यू. सो ये दिखता कैसे है फर्स्ट ऑफ ऑल. सो दिस इज द पैकेजिंग. दैट्स हाउ इट लुक्स ऐसे एंड देन दिस. सो लाइक दैट. ओके, सो यहाँ सील है, एक यहाँ सील है BoAt के नेम से ही है और एक यहाँ. सो यहाँ वाली मैंने ऑलरेडी रिमूव कर दी थी. So I'm going to open it very politely. No need to. Yeah. So this is the seal. If you can see, this is the seal with the name of BoAt only. So I really like the packaging. First of all, yeah, I really like the packaging. This is very well packed and sealed actually. And guys, that's how it looks. And let me tell you, ये एक पाउच है. So ये इसी में ही था ऐसे करके. सो व्हेन आई ओपनड इट अर्लियर, पहले मैंने जस्ट ऐसे ओपन किया था तो फिर एकदम से मेरे दिमाग में आया कि मैं व्लॉग भी बनाऊंगी साथ के साथ ही बिकॉज द पैकेजिंग इज सो गुड. आई एम रियली इम्प्रेस्ड. सो रियली इम्प्रेस्ड. सो इनका ये है. सो बीच में ये मतलब एक प्रॉपर. ओ वाओ, लुक व्हाट वी गॉट दिस एज वेल. परफेक्ट यू नो. एंड दिस इज ऑफ डिफरेंट साइजेस. ईयर के डिफरेंट साइज़ के अकॉर्डिंग है ये. आई थिंक ये लाइट की वजह से ना मेरा भी थोड़ा वीडियो ऐसे ही बन रहा है बट इट्स ओके. मैं कुछ कर नहीं सकती बिकॉज ऐसी लाइटिंग है. लेट मी जस्ट चेक इट. वेट. An hour later. Hey. ओके, सो मैंने आपके लिए तो ऐसे आ गया होगा बट मैंने अभी पोजीशन चेंज कर ली है अपनी. आई होप मैं क्लियरली विजिबल हूँ. एंड फैन ऑन नहीं है, बाहर के हॉल में एसी नहीं है. सो अगर मैं स्वेटी लगूँ तो प्लीज़ डोंट माइंड. लिटरली बहुत गर्मी है बट इट्स ओके. मैं ये भी कर लूँगी बिकॉज अंदर लाइटिंग अच्छी नहीं आ रही थी. सो आई थॉट मैं ज़रा यहीं आकर थोड़ा थोड़ा सा छोटा सा रिव्यू है. सो मैंने कहा शेयर इट विद यू. वो भी थोड़ा क्लियर होना चाहिए ना. सो दैट्स वाई. ओके, सो लेट्स
begin with our review. Okay, so I was literally showing it to you. This. Give me a second. Yeah, I was showing it to you this. So ये different 4 दिए इन्होंने और ये different ear size के हैं. This is not all same size. ये different ear size के हैं. So I really like it. Brand, you know, that's a brand. And this book, I'll show it to you. See, that's how it looks. And this goes and goes and go on and on and on and on and on. Hello everybody. So yeah, यहाँ है कि यहाँ पर signatures हैं कि this is ये इन्होंने अपनी थोड़ी प्रमोशन प्लस दिस इज एज वेल हेडसेट ईयरपोड्स इनके पास जो प्रोडक्ट्स हैं सो दे शो इट टू यू ऑल सो दैट अगर किसी को ऑर्डर करना हो या कुछ भी नो सॉर्ट ऑफ प्रमोशन सो यू कैन ऑर्डर इट फ्रॉम BoAt एंड दिस इज नॉट एट ऑल अ प्रमोशन वीडियो वो आप मेरे सब्सक्राइबर्स देख कर आप जान ही जाओगे प्रमोशन वीडियो नहीं है मैंने ये नायका से ऑर्डर किया था एंड आई लव नायका सो मुझे इसका वो ब्रांडिंग अच्छा लगा मुझे द वे दे पैक्ड एंड एवरीथिंग they provide us a lot of things and yes this is the card of warranty 1 year warranty yes ठीक है तो ये वो है प्लस कियारा के सिग्नेचर है यहाँ पर एंड दिस कार्तिक आर्यन के सिग्नेचर्स हैं यहाँ पर फोकस ओके फोकस नहीं हो रहा बट यहाँ पे सिग्नेचर्स हैं विद ऑटोग्राफ्स यू कैन से दिस इज स्टिकर दैट्स अ स्टिकर सो वी गॉट 1 2 this booklet 3 4 an amazing thing is this kit I love it okay now it's time for the hero मैंने अभी तक इसे यूज़ भी नहीं करके देखा but I really like it you know what see this thing जिनसे इन्होंने ये किया हुआ है ना इसे टाई okay let's remove this out okay जिससे इन्होंने ये किया है ना टाई किया हुआ है सो लुक एट दिस दैट्स इग्नोर माई नेल्स प्लीज नेल पेंट दिस इज सो कूल सी दैट्स अ परफेक्ट यू नो ये ऐसा नहीं है कि कुछ भी दे दिया इन्होंने दैट्स द क्वालिटी ऑफ दिस इज सुपर्ब यू नो यस इट्स रियली ग्रेट ओके कीपिंग इट हियर ओके सो दिस इज द प्रोडक्ट दैट्स हाउ इट लुक्स बहुत गर्मी है ओके सो इनकी शेप कुछ ऐसी है लेट मी शो यू दैट सो ये ऐसे हैं थोड़े से डिज़ाइन है थोड़ा यहाँ पर या सो दैट्स हाउ इट लुक्स ओके इसमें कुछ ऐसा नहीं है कि मैं वो कुछ इससे दिखाऊँ बट यस दिस एंड मैंने इसे यूज़ करके नहीं देखा तो मैं यूज़ करके फिर आपको अभी रिव्यू दूंगी जस्ट अभी लिसन एंड देन क्योंकि यहाँ पर इन्होंने पैकेट पर पता क्या लिखा हुआ है आई विल शो यू सुपर एक्स्ट्रा बेस यहाँ पर लिखा हुआ है सुपर एक्स्ट्रा बेस ठीक है फिर लिखा है 1 बटन माइक्रोफोन है हैंड फ्री पिकअप एंड ये भी मैं करके देखती हूँ एंड देन आई विल टेल यू व्हाट इट इज सुपर क्लियर माइक्रोफोन आंसर हैंग प्ले पॉज आप कुछ भी कर सकते ओके सो दिस बटन दे आर टॉकिंग अबाउट सो इससे आप यू नो पॉज भी कर सकते हो बंद एंड कर सकते हो कॉल को पॉज म्यूजिक कर सकते हो लाइक दैट प्लग इनटू निर्वाणा Oh my god. निर्वाणा बोट निर्वाणा ओके बेस हेड 100 है साउंड एज फंक ये सब मैं अभी थोड़ी देर में टेस्ट करके आपको बताती हूँ स्टे ट्यून्ड एवरीबॉडी Awesome! Hi everybody. So I am here. See, the shape is superb. Don't mind, please. So the shape is superb,
and it really fit in very well. तो आगे का vlog अब ऐसे ही होगा बिकॉज मैं देखना चाहती हूँ. सी मैंने जो ऑब्जर्व किया है, क्या होता है ना, ये जो है इसकी लेंथ ज़्यादा नहीं है, सो दिस लेंथ परफेक्ट. Given us a scan code as well, so if you want to check the authenticity and everything, so yeah, do it if you have any doubt. So कौन देता है यार इतना emotionally कर दिया. चलो, they really cares us a lot. So ओके, एंड टू टॉक अबाउट दिस, सो मुझे ज़्यादा टेक्निकलिटी नहीं पता है, बट मैं फिजिकलिटी के बारे में बता सकती हूँ. सो द लेंथ जो है बिल्कुल परफेक्ट है, स्पेशली फ्रॉम हियर. यस, द टेक्निकल स्पेसिफिकेशन इज ऑल्सो मैंशन हियर. सो ये था मेरा रिव्यू. MRP दिया हुआ है यहाँ पर. सो इट्स 999 इसके लिए, 999. द क्वालिटी इज़ सुपर्ब. जैसे ही ऑन किया, कनेक्ट किया इसे मैंने फ़ोन के साथ, एंड यू नो यू एक्चुअली फील द बेस एंड एवरीथिंग जो भी इन्होंने मेंशन किया है ना, सच में आई कैन फील द डिफरेंस. आई यूज्ड इट अ लॉट, आई कैन फील द डिफरेंस एंड आई एम टेलिंग यू. बट अभी इसकी ड्यूरेबिलिटी मुझे नहीं पता है, ठीक है. 1 ईयर वारंटी तो दी है इन्होंने. सो आप थोड़े सिनेमेटोग्राफी देखिए. This was the review from my end. Abhi now I'm going to okay. So मैंने अब इसे remove कर लिया है. So it was a really great product. Whatever the outcome was, perfect. So वॉइस अच्छी आ रही, वर्ड्स क्लियर सुन रहे हैं, प्लस ये अच्छी तरह फिट हो गया कान में यार, सच में अच्छी तरह फिट हो गया कान में. और मुझे जो जो एक ईयरफोन्स में आपको चाहिए ना, वो सब मिल गया है इसमें. या और वो भी प्राइस है इसका 999. सो गो एंड चेक इट आउट. नाइका पे कभी कभी डिस्काउंट्स लगे रहते हैं, तो आपको डिस्काउंट भी मिल जाएंगे. सो अगर आपको इनकी अपनी साइट भी है, सो यू कैन गो एंड विजिट देयर, बाय देयर, ठीक है. मैं लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, जो मैंने नाइका से ऑर्डर किया है. बोट के लिए आप जाकर बोट की साइट पे आप चेक कर सकते हो इसे. एंड या दैट वाज इट. दिस इज इट. दिस इज फॉर टुडे एंड थैंक यू सो मच अभी तक कनेक्ट रहने के लिए. एंड स्टे ट्यून्ड and don't forget to like, share and subscribe. If you like the video, you can share it. Please do share it, and share it with your friends as well. And those who are new to my channel, please don't forget to subscribe it. Don't leave my channel without subscription. Please, I really need it. Okay, without subscribing my channel, subscribe. Okay, so don't forget to subscribe my channel and hit the bell icon as well. Whenever I'll upload the video, you'll get the notification. So that's all for today. Thank you. I love you all and see you in my next vlog. Bye bye.